हेलो दोस्तों, ये भारत पे का क्यूआर कोड है। ये साउंड बॉक्स भी हमने मंगा लिया है। इससे रद्दी, इससे घटिया, इससे बेकार कोई सा भी क्यूआर कोड नहीं होता है। इसमें इतने तरह के चार्जेस लगते हैं। 18% जीएसटी लगती है, जो कि कोई भी अगर इसे कोई लगवा लेता है तो इसको बड़ी बहुत ज़्यादा चार्ज कटता है। जो कि आप जितना भी तुम मंथली कमाओगे वो सब कुछ ये चार्ज में ले लेगा। इसलिए मैं भाई सबसे हाथ जोड़ के कहूँगा कि कोई भी इसका भारत पे कोई यूज़ ना करे, क्योंकि इसमें सबसे ज़्यादा चार्जेस, सबसे ज़्यादा जीएसटी वगैरह लगते हैं। ये एक अपना भारत पे का क्यूआर कोड बेच रहे हैं, उसमें बिल्कुल ज़ीरो फ्री में आता है। और ये क्या है कि इस पे पूरे चार्जेस लगा कर 18% का क्यूआर कोड बेचते हैं। 588 रुपये में इसका पड़ता है। और 588 रुपये का अगर तुम इसे रिटर्नेबल भी करते हो, कोई मिस्टेक हो जाती है, कोई इसमें क्वेरी आ जाती है, पहले फ्री बताते हैं, फिर उसके बाद में चार्जेस ठोकना स्टार्ट कर देते हैं। जो भी तुम मंथली कमाओगे उसमें से 125 रुपये इनको देना होगा मंथली का। इसलिए मैं भाई सबसे हाथ जोड़ के कहूँगा कि मैंने ये यूज़ करके देखा है। मैंने ये सब कुछ डाटा केवल मंगा लिया था, इसका सब कुछ मंगा लिया था। मैंने रिटेबल के लिए बात करी तो इसमें 288 रुपये का फिर चार्जेस, 295 का चार्जेस जोड़ दिया। तो मैं ये कहना चाहूँगा भाई से कोई यूज़ ना करें। सबसे बेकार, सबसे घटिया, सबसे रद्दी भारत पे का ये क्यूआर कोड है। इससे बेहतर तो हम किसी और फ़ोन पे का, किसी और चीज़ का यूज़ इस्तेमाल करते हो, कम से कम फ्री होता है। ये सबसे बेकार और सबसे घटिया है। इसकी क्वालिटी भी सबसे बेकार, रद्दी है। इसलिए भारत पे का क्यूआर कोड कभी भी तुम यूज़ मत करना। इस पे इतने चार्जेस लग जाएँगे, आपको अपनी कमाई का 20% हिस्सा इसको देना पड़ेगा। इसलिए आप बिल्कुल भी यूज़ ना करें। मेरी आप सबसे हाथ जोड़ के विनती है, किसी को यूज़ ना करें। बिल्कुल सबसे घटिया, सबसे बेकार, सबसे रद्दी है ये। इसमें कोई वो नहीं होता, इसमें चार्जेस ज़्यादा कटते हैं। कहते हैं कि तुम्हें कमीशन मिलेगा, कमीशन कुछ नहीं मिलता, और इस पे चार्जेस कट के और होता है। ये एक प्राइवेट कंपनी है, इसका कोई, ये फ्रॉड कंपनी है। इसका कोई भी यूज़ ना करें, ठीक है। मैं सभी से यही कहना चाहूँगा, क्योंकि भारत पे का ये जो क्यूआर कोड है, ये देखो कितने तरीके से दिखाते हैं। इसमें ये सामान मिलता है, सबका चार्जेस लेती है ये। इसमें सिम देती है, उस पर अपने ऊपर जैसे पता पड़ा होता है इनको सबको। ठीक है भाई, धन्यवाद भाई। ये जो सिम डालते हैं इसमें, इस सिम से ये अपने जो कस्टमर की उसकी पूरी डिटेल चेक करते रहते हैं कि कस्टमर कहाँ पे है, मतलब क्या आजकल पूरी लोकेशन चेक करते रहते हैं, कहाँ पे सिम है, मतलब कहाँ पे क्या चीज़ इसका यूज़ हो रहा है। ये खुद अपना सिम ये खुद डाल के देते हैं भाई साहब। ये ऐसा नहीं है यहाँ पर आके सिम हम डालते हैं, सिम डाल के देते हैं अपने इसमें प्रोजेक्टर में। सिम डाल के यूज़ करके जब देते हैं, बिल्कुल पूरी लोकेशन से सेट करके। अगर नहीं तो जो कस्टमर, जो डिटेलर है, वो खुद चेक करता है। इसका भाई बिल्कुल भी प्रोडक्ट मत मंगाना, ये बिल्कुल बेकार है। जो तुम जितना तुम डाटा यूज़ कर रहे हो, पूरा सब कुछ डाटा, लोकेशन से सब कुछ ये चेक करते रहते हैं। इसलिए भाई सबको बताना चाहूँगा इससे। और भैया इसे सबसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो, कि ये एक बहुत ज़्यादा फर्जीवाड़ा चल रहा है। इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो भाई वीडियो को, क्यों ये एक तो हर किसी को बहकाने वाले, ये वैसी बातें ज़्यादा करते हैं, बहुत ज़्यादा। इसलिए भाई इसकी वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, जिससे सभी लोग इससे जागरूक हो सकें। ठीक है भाई, धन्यवाद।